फ्रेंड, LK इलेक्ट्रॉनिक शॉप में आपका फिर से आपका स्वागत है। तो देख सकते हैं ये सीलिंग पंखा जो बनाया गया है कंपनी के द्वारा, तो इसका जो पेपर है किस तरह छोटा लगाया गया है। कम से कम पेपर इससे थोड़ा इतना सा उठा रहना चाहिए, नहीं तो ये पेपर जो है हीट होने की वजह से टूट जाता है, तो शॉर्टिंग होने का चांस ज़्यादा रहता है। तो ये शॉर्ट हो चुका है। तो कोयल तो देखने में बढ़िया है, लेकिन ये फुल शॉर्ट हो चुका है, ये नहीं चलने वाला है। देख सकते हैं जब भी इसका वाइंडिंग कीजिए, इसका जो पेपर है थोड़ा सा बढ़ा के दीजिए, तभी आपका वाइंडिंग बढ़िया तरीक़ा से चलेगा। तो देख सकते हैं, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में।